सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस आप सभी का मेरे आज के इस न्यू व्लॉग में स्वागत है। ताकि आपका मेरे आज के इस न्यू व्लॉग में स्वागत है। ठीक है गाइस, मैंने कल आपको बताया कि कैसे क्यूब सोल्व किया जाता है, वो भी इजी ट्रिक से, है ना। और मैंने बताया कि कैसे एक ही मतलब सोल्व हुआ रहेगा क्यूब, तो आप उसको इजीली सोल्व कर सकते हो वापस से घुमा फिरा के उसी डायरेक्शन में। मतलब कि आपको क्यूब को उसी डायरेक्शन में बार बार घुमाया जाना है जिस डायरेक्शन में आप बार बार घुमा रहे हो। आपका क्यूब क्यूब ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगा। ठीक है। और दूसरी बात मैंने बताई थी कि अगर आपका फिर भी एक सिचुएशन ऐसी आ जाए कि आपका क्यूब सॉल्व नहीं हो रहा, तो आप उसको 108 बार घुमा दो एक ही डायरेक्शन में। ये जैसे एक बार इधर घुमा दिया, फिर एक बार नीचे, फिर इधर, फिर एक नीचे, फिर इधर, फिर एक, ऐसे एक ही डायरेक्शन में घुमाए जाओ। आपका क्यूब 108 बार में सॉल्व हो जाएगा, है ना। फिर नहीं होगा तो आपको फॉर्मूला लगाना होगा। और फॉर्मूला नहीं आते तो मैं आपको लिंक बता दूंगा, और लिंक चाहिए तो कमेंट करें और सब्सक्राइब जरूर से करना, तभी मैं आपको लिंक दूंगा ऐप की। ठीक है। उससे आप क्यूब आसानी से सॉल्व कर सकते हो, और मैं आपको उसमें पैटर्न बनाना भी सिखा दूंगा, और वो सभी ऐप आपको सिखा देगा। ठीक है। बस कल देखो मेरी बहन ने इस कुर्सी की क्या हालत करी, देख रहे हो ना। मतलब कि चूल्हा जलाने के लिए कुर्सी को ही तोड़ दिया, है ना। ये देखो, कुर्सी को ही तोड़ दिया चूल्हा जलाने के लिए। वो रहा चूल्हा पीछे, इस पर रोटी कर रहे थे कल रात को, तो चूल्हा जलाने के लिए इसको ही तोड़ दिया। ये वैसे खराब भी हो गई थी, ये खराब भी हो चुकी थी, है ना। और पर फिर इसका कर ही दिया बढ़िया वाला, वो तोड़ दिया पूरा, उसको ही पूरे को ही तोड़ दिया मेरी बहन ने इसको। ये देख सकते हो आप कैसे छितड़े छितड़े उड़ चुके हैं इसके। ठीक है। तो अब गाइस पार्ट थर्ड शुरू होता है। कंस्ट्रक्शन मतलब कि कंस्ट्रक्शन का काम का पार्ट थर्ड। ठीक है। तो देखो यहाँ पे बहुत ही ज्यादा मशीनें आ चुकी है अब, जैसे सीमेंट बनाने की, मतलब कि मसाला बनाने की, और भी बॉक्सेस आ चुके हैं सीमेंट की, मतलब कि जो ईंटें आती है ना सीमेंट की। नीचे चल के दिखाऊंगे आपको, चलो। हाँ तो मैं आपको नीचे चल के दिखाता हूँ। ठीक है। तो डन। तो पहले चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करो। और आज हम थोड़ी सी लाइव स्ट्रीम भी करेंगे, थोड़ा शाम को करेंगे पर। ठीक है। हम थोड़ी बहुत लाइव स्ट्रीम भी करेंगे अभी। तो चलो चल के दिखाता हूँ आपको मैं नीचे का व्यू। पीछे के खेत में कौन कौन सी नई मशीनें आई है, और कौन कौन सी पुरानी मशीनें, कौन कौन से नए सामान आए हैं, वो सब मैं आपको दिखाऊंगा। पर पहले उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मुझे पता है वीडियो सब देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कोई नहीं करता। चलो। तो गाइस मैं पीछे के खेत की दीवार के ऊपर हूँ। ठीक है। और मैं आपको थोड़ा बहुत यहाँ का व्यू दिखा देता हूँ, चेक करा देता हूँ। ये देखिए, मैंने जैसे कि बताया था, यहाँ पे बॉक्सेस आ चुके हैं, कहीं भी सामान आ चुके हैं, कहीं सारे सामान आ चुके हैं यहाँ पे। ठीक है। दिखाता हूँ आपको, जो सीमेंट होती है, इसको चुनने का मसाला, ठीक है, उनको ले जाने रखने का भी काम की गाड़ियाँ आ चुकी है। मतलब ये देखो आप, इनमें डाल के आप आराम से ला सकते हो। मतलब सीमेंट इसमें डालकर आप आराम से गुड़ा कर ला सकते हो टायरों के माध्यम से। और ये काम बहुत ही इजीली हो जाता है, बहुत ही आसान काम हो। मतलब कि जैसे हम गमले गमले में लाए तो बहुत सारा टाइम जाएगा इनमें, और इनमें एक बार में आराम से खूब सारा आ जाएगा, और इतना ज़्यादा पावर यानी कि ताकत भी नहीं लगेगी, क्योंकि इनमें टायर हैं, वो टायर से आसानी से गुड़ कर चले जाएंगे। ठीक है। और बता दूं मैं कि कैसे इसमें टायर है, कैसे इसकी आकृति है। यहाँ पे भी एक है। तो जैसे कि मैं बता रहा था कि किसकी, यहाँ पे देखो, ये पता नहीं किस लिए दिया गया है, कुछ समझ नहीं आ रहा ये। आपको पता है तो आप कमेंट करें फटाफट फास्ट। ठीक है। ताकि मैं कमेंट पढ़ूँ और देखूँ कि किस के लिए है, किस चीज़ के लिए। दोनों ये बढ़िया। तो गैस मैंने एक वीडियो में दिखाया था हमारे नींबू का पेड़। ठीक है। हमने जिस दिन नींबू का पेड़ लगाया था उस दिन दिखाया था। अभी आज चेक करते हैं कि वो कितना बड़ा हुआ। चलो दिखाई देते हैं, देख भी लेंगे, हम भी देख लेंगे। ऐसे तो पानी देते हैं रोज, पर फिर भी आपको दिखाई देते हैं। हाँ चलो। मतलब गैस इस पेड़ के चारों तरफ घास ही घास उग चुकी है, हरी भरी। ये रहा हमारा नींबू का पेड़।
सुरक्षित है, सलामत है, ठीक है। इसके हमें चारों तरफ बाड़ करना होगा ताकि किसी को दिखे ना। ऐसे तो ये चारे में किसी को नहीं दिखेगा, पर इसके हमने इसको चारों तरफ बाड़ यानी ईंटों के कुछ करना होगा ताकि ये किसी को भी नहीं दिखे, ठीक है। पहले क्या है कि वो आगे जो हमने पेड़ लगाया था वहाँ पे उसको पता नहीं कौन उखाड़ के ले गया। जैसा कि मैं बता रहा था कि बॉक्सेस यानी कि ईंटें नहीं है, यहाँ पे आए हैं सीमेंट की ईंट। वो मैं आपको चल के दिखाता हूँ, चलो दिखा दूँ। चलो गाइस दिखा देते हैं। है ना, दिखा दो क्या? तो गाइस ये देखें, ईंटों के बॉक्सेस आपको दिखाने के लिए जा रहा हूँ, ठीक है। बैठ के दिखा देता हूँ। ये देखिए ईंटों की बॉक्सेस यानी कि सीमेंट की ईंटें। मैं बता रहा था कि सीमेंट की ईंटें इसी प्रकार की होती है। देख लो कितनी सारी आई हैं। और मसाला बनाने की ये सारी मशीनें भी आ चुकी हैं सीमेंट मिलाने की। और यहाँ पे जो तार गड्ढू थे उनको तो तोड़ के कर दिया है। देखिए यहाँ पे ईंटें जमा दी गई हैं, सीमेंट की ईंटें यहाँ पे लगा दी गई है। यहाँ पे गैस बहुत गहरा हो चुका है, देखो चल के दिखाता हूँ। अब हम आसानी से यहाँ पे चढ़ भी नहीं सकते। ये देखो यहाँ पे पहले यहाँ तक मिट्टी थी, यहाँ तक इसी से दीवार के बराबर, तो हम आसानी से उतर चढ़ सकते थे। पर अभी भी चढ़ सकते हैं, पर वो थोड़ा आगे से दिखाऊं क्या? पर अब हमें यहाँ से आना होगा, फिर यहाँ पे पैर रख के यहाँ पे आना होगा, है ना। लेकिन बात तो वही है, पर थोड़ा डिस्टेंस आ गया, गिर सकते हैं, इसमें गिरने का खतरा होता है बहुत ही ज़्यादा। मैंने दिखाया कि कहाँ तक काम पहुँचा है। तो ठीक है, आज का व्लॉग हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि मेरा आज का ये पीछे के खेत का इंटरेस्टिंग व्लॉग आप सभी को पसंद आया होगा। प्लीज़ चैनल को इसी बात पे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।